आज के सारे हील्स देखकर ना मुझे सिंड्रेला के वो ग्लास वाले हील्स याद आ गए। सारे हील्स बिल्कुल ग्लास की हील के जैसे ट्रांसपेरेंट है एंड इनकी डिटेलिंग बहुत प्रिटी है। सो फर्स्ट में थी ये बहुत ही सुंदर राइनस्टोन डिटेलिंग वाली हील्स, नेक्स्ट में थे अगेन ये ट्रांसपेरेंट हील्स। क्वालिटी काफी ज्यादा अच्छी थी। मुझे तो प्राइस के अकॉर्डिंग ये सारे हील्स काफी ज्यादा वर्थ इट लगे। लुक्स हो या क्वालिटी सब कुछ 10 आउट ऑफ 10। एंड ये बो डिटेलिंग वाले हील्स देखो बिल्कुल कोरियन वाइब्स दे रहे हैं। एंड इस टाइप के ट्रांसपेरेंट हील ना ऑलमोस्ट आपके सारे आउटफिट में चले जाते हैं। ये सारे हील्स आपके कैजुअल लुक एंड पार्टीवेयर लुक दोनों को काफी अच्छे से कॉम्प्लीमेंट करते हैं। एंड प्रिटी होने के साथ साथ ये सारे हील्स काफी ज्यादा कंफर्टेबल भी है। मुझे कमेंट पे जरूर बताना आपको कौन से हील्स सबसे ज्यादा प्यारे लगे। लिंक्स के लिए कम्युनिटी पोस्ट चेक कर लेना और सब्सक्राइब करना मत भूलना।